વડોદરા શહેરના વરુણ સેવા ટ્રસ્ટ દ્વારા ચેટી પર્વ નિમિત્તે એક હજાર એકસો અગિયાર બહેરાણા સાહેબનો કાર્યક્રમ યોજાયો વડોદરાના વારાસી વિસ્તારમાં વરુણ સેવા ટ્રસ્ટ દ્વારા ચેટી પર્વ નિમિત્તે બહેરાણા સાહેબના કાર્યક્રમનું ભવ્ય આયોજન કરવામાં આવ્યું હતું બાઇક રેલી બાદ યોજાયેલા આ કાર્યક્રમમાં સમગ્ર આયોજન આજવા રોડ ખાતે આવેલા શ્રીજી પાર્ટી પ્લોટ ખાતે કરવામાં આવ્યું હતું એમાં સિંધી સમાજના ધાર્મિક ગુરુઓ જે વડોદરા તેમજ આજુબાજુના શહેરોમાંથી પરાધાર્યા હતા તેમજ મોટી સંખ્યામાં આગેવાનો નેતાઓ અને યુવાનો મોટી સંખ્યામાં જોડાયા હતા સૌ સિંધી સમાજના રહેતા આજુબાજુના વિસ્તારના તેમજ ગામ શહેરોમાંથી પધારેલ મહેમાનોએ સિંધી ગીતો અને સાંસ્કૃતિક કાર્યક્રમો સાથે ઉમંગભર્યા માહોલમાં પર્વ ઉજવ્યું હતું સાથોસાથ સિંધી સંસ્કૃતિની ઝલક રૂપ ખાણીપીણીની ખાસ વાનગીઓ પણ પીરસાઈ હતી જય જુલેલાલ जैसे कि चेटी चंद आ रहा है तीस तीन को चेटी चंद है आप सबको चेटी चंद की एडवांस में बधाई और आज ये जो ग्यारह सौ ग्यारह का प्रोग्राम रखा गया है वरुण सेवा ट्रस्ट की ओर से इसमें बहुत सारे संत आशीर्वाद देने के लिए आए हुए हैं और मैं सबको आपको एडवांस में इनविटेशन दे रहा हूँ उनतीस 3 2025 शनिवार के दिन आप सबको प्रेम प्रकाश धर्म तीर्थ में आना है और साईं के साथ में मौज मचानी 30 3 को शाम को 5:00 बजे से लेकर रात को नौ बजे तक शोभा यात्रा में भी सब आवे मेरी आपसे गुजारिश है सतनाम चाकी जय जुलेलाल जय जुलेलाल मैं जीतू गहलोानी वरुण सेवा ट्रस्ट माथी बात करू छु आ न्यू ईयर नो प्रोग्राम छे सिटीजन सिंधु समाज में હમણાં અમારા પાસે આખા ગુજરાતમાંથી સિંધીઓ ભેગા થયા છે અને અગિયારસો અગિયાર ચેટીચનના અમે બહેરાણા સાહેબ કાઢ્યા છે જે બેરાણા એટલે અમારા ઈષ્ટદેવને અમે માનીએ એ વસ્તુ હોય છે બરાબર અને વડોદરામાં ફર્સ્ટ ટાઈમ આ પ્રોગ્રામ રાખ્યો છે આપણે અને અમારા વચ્ચે અમારા સંતો બી છે પાંચ સંતો જેવી રીતે આપણે લાલદાસ સાંઈ છે શેરાવાલા સાંઈ છે મુકેશ સાંઈ છે ચરણદાસ સાંઈ છે પછી આપણે જગદીશભાઈ સાહેબ છે એવી રીતે અમારા आया अने कार्यक्रम जय झूल आज बहुत खुशी की बात है तीस मार्च को हमारे इष्ट देव झूले वरुण देव का जन्म अवतरण दिवस और हम सिंधियों का नया साल चेटी चंड है तो उसके उपलक्ष्य में आज वरुण सेवा ट्रस्ट उसके साथ साथ बड़ोड़ा का सर्व सिंधी समाज द्वारा ये वेलकम चेटी चंड का कार्यक्रम रखा गया है जहाँ पे सभी संत भी पधारे हैं बहुत भक्तजन भी पधारे हैं और यहाँ पे 1111 सौ बहराणा साहब की ज्योत जलाई जाएगी भक्तों के हाथों से और फिर वो दरिया शाम में परवान की जाएगी तो हमारा मानना है कि हमारे झूलेलाल सां ज्योति स्वरूप में सदा हाजूरा हजूर है तो ये जो भक्ति का ये कार्य किया गया है ये मेला किया गया है उसके उपलक्ष में झूले लाल साई को यही प्रार्थना करते हैं कि झूले लाल साई का आशीर्वाद वरुण देवता का आशीर्वाद सब पर सदा बना रहे और ऐसे अच्छे भक्ति के कार्य होते रहे संत आते रहे संगत को लाभ मिलता रहे और ऐसे हिंदू सनातन धर्म की जय जयकार होती रहे जय झूला भगवान झूलेलाल साईं का एक हजार पचहत्तरवा जन्मोत्सव सिंधी समाज के द्वारा पूरे विश्व भर में बड़े हर्षोल्लास के साथ मनाया जा रहा है उसी कड़ी में हम छत्तीसगढ़ श्री सिंधु मरधाम आश्रम बिलासपुर से यहाँ पर 1111 सामुक हेतु यहाँ पर आए हैं भगवान झूललाल को प्रसन्न करने का एक साधन एक जरिया है बहराना साहब क्योंकि भगवान झूलाल साईं जब अंतर्ध्यान हो रहे थे तो उन्होंने एक बात कही थी कि मेरा निवास जल और ज्योति के में रहेगा तो हमारा मानना है कि जहाँ ज्योति और जल का संगम होता है वहाँ पर भगवान झूललाल की कृपा हमको प्राप्त होती है तो आज यहाँ पर वडोदरा में सामूहिक बहराने का यहाँ पर आयोजन किया जा रहा है बहराने का अर्थ ये है जल के जीवों को तृप्त करना भगवान झूललाल ने एक बात कही है कि जो व्यक्ति जल के जीवों को तृप्त करता है वो हमको तृप्त करता है तो इसी उपलक्ष्य में के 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 समाज के समाज द्वारा द्वारा सिंधी पर 1111 अर्थात परिवार भगवान की पूजा से जुड़ेंगे इस यज्ञ से हम भगवान झूललाल से, से प्रार्थना करते हैं विश्व मंगल हो शांति हो समाज की उन्नति हो समाज में बरकत हो समाज में प्रेम हो और जो भी कुरूति है व्यक्ति के अंदर समाज के अंदर वो कृति इस दीपक की ज्वाला के साथ जो दीपक की अग्नि है उस अग्नि के साथ कुरुति का भी दहन हो जाए हम भगवान जीलाल के चरणों में ये प्रार्थना कर रहे हैं सखी जय झूले आज का इतना बड़ा दिन है ये दिन हमारी सिंधियत की पहचान का दिन है हम तो ये चाहते हैं कि बड़े सिंधी बड़े सिंधियत और सिंधी बढ़ेगी सिंधियत बढ़ेगी तो लाल साइन का नाम अपने आप और ऊपर आएगा जब तक हम सिंधी नहीं बोलेंगे सिंधियत में चलेंगे नहीं बात नहीं करेंगे और खाने पीने का और अपने जीवन में लाल साइन के स्पर्श का जल देवता के स्पर्श का अनुभव नहीं होगा तब तक ये हमसे कुछ नहीं होगा इसलिए आज के दिन का महत्व यही है कि सिंधी बनो चिन्दी खाओ सिंधी चलो और सिंधी व्यवहार करो और सिंधियत में जियो लाल सभी मेरा ही पार सजाई शाह आप सबको चेटी का शुभ दिन है हमारा ये दिन सिंधी तो समाज का नया साल होता है जैसे तो ग्यारह सौ ग्यारह बहाना हुआ है ये पूरा वरुण ट्रस्ट की तरफ से हुआ है इसमें सभी सिंधी जो भी आजू बाजू हैं सूरत से भरूच से और बड़ोडा से नड़ियाद आनंद सब आए हुए हैं ये हमारा यज्ञ है जैसे हमारा सनातन धर्म में यज्ञ धर्म सिंधी समाज में ये बड़ा यज्ञ है और आप सबको श्री अमर धाम अहमदाबाद तरफ से बधाई हो और बड़ी बात जो आपके यहाँ पे जो भी आए हैं सबको हमारा प्यार सभी संतों को पेरी पे आयो लाल सभी चो झूले लाल झूले लाल मेरा ही पार દર વર્ષની જેમ આ વર્ષે પણ વડોદરા સિંધી સમાજના નાગરિકો ચેટીચંડ પર્વની ધામધૂમથી ઉજવણી કરનાર છે એના ભાગરૂપે તારીખ ચોવીસમી રોજ આ એક કાર્યક્રમ વણુ સેવા ટ્રસ્ટ દ્વારા કરવામાં આવ્યું છે જેની અંદર એક હજાર એકસો અગિયાર બહેરાણા સાહેબ તેમજ ઝૂલેલાલ ભજન કીર્તનોનું કાર્યક્રમનું આયોજન થયું હતું આ કાર્યક્રમની અંદર વડોદરા શહેર સહિત અમદાવાદ સુરત રાજકોટ ભાવનગર નડિયાદ આણંદ અને ગોધરા દરેક જગ્યાએથી ભક્તો અહીંયા પધાર્યા હતા અને ખૂબ જ ધામધૂમથી આયો લાલ ગગન નારાઓ લગાવીને આ કાર્યક્રમની ઉજવણી કરી હતી ઝૂલે દિલથી યાદ કરીને સર્વ સિંધી સમાજના નાગરિકોએ ખૂબ જ આનંદ માણ્યો હતો અને અહીંયા ભક્તો જે આવ્યા હતા એ ભક્તોને ખાણીપીણીની વસ્તુઓ પણ ઉપલબ્ધ કરવામાં આવી હતી પ્રદીપ લેખાની ટોની પ્રમુખ દી બરોડા સિંધી સેન્ટ્રલ પંચાયત